आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अपने मोबाइल से बेल्टॉन का टाइपिंग का प्रैक्टिस कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि जब भी हम वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करें तो आप तक पहुँचे। हम सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं, तो अपने किसी भी क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद सर्च बॉक्स ऑप्शन दिखेगा, इस पर हम क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर हम लिख लेंगे बेल्ट्रॉन ठीक है, टाइपिंग टेस्ट। ठीक है, ऐसे लिख कर करके हमको इंटर प्रेस कर देना है। उसके बाद आप लोग को ऐसे स्क्रीन शो करेगा। ठीक है, तो हम ऊपर इस करते स्क्रॉल करके चले जाएंगे और यहाँ पर देखिए आपको मिल जाएगा। ठीक है ना, इस वाला लिंक दिखेगा, इस पर आप लोग क्लिक कर लेना है। ठीक है, उसके बाद इसको हम बड़ा कर लीजिएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर एडवांस सेटिंग पर क्लिक कर लीजिएगा और इस लिंक पर क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर एक लिंक हमको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद इस पर आप लोग क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर साइनिंग का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको डायरेक्ट क्लिक कर लेना है। ठीक है ना, साइनिंग पर क्लिक कर लेना है, आपको टाइपिंग का ऑप्शन शो करने लगेगा। ठीक है, ऐसे फिर से स्क्रॉल करते चले जाना है और यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, नेक्स्ट क्लिक कर लेना है। फिर इस पर टिक कर फिर आई एम रेडी टू बिगनिंग पर क्लिक कर नेक्स्ट कर देना है। अब देखिए आपको टाइपिंग का ऑप्शन ओपन हो गया, यहाँ पर लेटर दिया हुआ है। ठीक है, इसको देख कर इस टाइप हेयर लिखा हुआ है, इसमें आपको लिखना है। तो आपके पास मोबाइल से कर रहे हैं तो आपके पास कीबोर्ड होना चाहिए, तभी आप इसको टाइप कर पाइएगा। ठीक है,